हेलो, नमस्कार, अभिनंदन, आभार और स्वागत आप सभी का एक बार फिर से प्यारे बच्चों का। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। तो चलिए आगाज करेंगे एक नया विषय, एक नया अध्याय, एक नया आगाज, एक नई सुबह के साथ आप सभी के समक्ष +1 स्टैंडर्ड। जी हाँ डियर स्टूडेंट्स, today we are going to discuss about the third poem of the book Hornbill. From the book Hornbill, we are going to discuss about the voice of the rain. So for your kind information students, I pray to God for you all along with your family. You all are safe, be safe, stay home, stay safe. I hope so that you are doing your work properly in a proper manner, and definitely you are obeying your proper role in your day-to-day life. Okay, now I'm going to discuss about standard +1 point third, the voice of the rain, which is written by Walt Whitman. So guys, I just want to tell you this poem is all about the scientifically cyclic movement of the rain. So this poem tells us about the scientific process of the rain, how the rain respond to the poet when the poet put up this question to the rain. So it's really very amazing poem through which you definitely will learn a lot of things, and which the timing is running at this moment. As usual students, I just want to tell you that is not in our favor. हमारी फेवर में नहीं है प्यारे बच्चों। ये जो सिचुएशन चल रही है, सो घर पे रहना, अपनी अच्छे से देखभाल करिए। और सबसे बड़ा जो एक चीज़ मैं आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा प्यारे बच्चों, और वो जो एक एजुकेशनल सिस्टम के साथ चल रहा है। शायद हो सकता है आप सभी बच्चों को खुशी हो, लेकिन एक अध्यापक को, शायद एक माँ बाप को कभी खुशी नहीं होती कि एक बच्चा जो अपनी उम्मीद से और अच्छे अंक गेन कर सकता था या कर सकते थे, आज हालात ऐसे हो गए कि आप घर बैठे जो हैं पास हो रहे हैं। ऐसा किसी ने इमेजिन नहीं किया था। वी हैवंट इमेजिन्ड अबाउट ऑल सच काइंड ऑफ सिचुएशन व्हिच विल बी अकर्ड, नो nobody else but students. As far as I think which the process of the education ministry or the education department is running, that is not our favor. और बहुत दुख की बात हो रही है इस चीज़ के लिए कि आप अगर इतनी कुछ बच्चे थे जिन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की, तो आई होप सो कि उनका अच्छा परिणाम मिलेगा। उनको ऐसी बात भी नहीं है, लेकिन मेरा ये मानना है बेटा एग्जाम्स होते तो ज़्यादा बढ़िया था। चलिए, लिव दिस as God's will. What God does, He does for the best. We'll discuss about the poem "The Voice of the Rain," which is written by the Walt Whitman. So I will read the poem through the book of Hornbill, and along with the I will write down the word meanings on the chalkboard also. So here it is, the voice of the rain. Walt Whitman. And who art thou? THOU. THOU means do. Do means you. यहाँ do का मीनिंग जो है बेटा वो you है. You means तुम. In the first stanza, the poet put up the question to the rain, and it's really strange to tell that the rain respond to the poet. देखिए, एक नेचुरल प्रोसेस है कि रेन से प्रश्न किया जा रहा है और रेन जवाब दे रही है। अब ये कवि कह रहा है कि एंड हु आर यू, तुम कौन हो? सेड आई टू द सॉफ्ट फॉलिंग शोवर. सॉफ्ट फॉलिंग मीन्स फॉलिंग स्लाइटली, हल्की या धीरे धीरे गिरने वाली, बड़ी विनम्रता से गिरने वाली बौछारों से कवि ने कहा हु आर यू, तुम कौन हो? विच स्ट्रेंज टू टेल, और ये बताते हुए बड़ी अद्भुत सी बात है, गिव मी एन आंसर, उस रेन ने मुझे उत्तर दिया। एज हियर ट्रांसलेटेड, ट्रांसलेटेड मीन्स एक्सप्लेन्ड बाय द पोइट, विच द रिस्पॉन्ड वॉज गिवन बाय द रेन टू द पोइट वॉल्ट हिटमैन। आई एम द पोएम ऑफ अर्थ। स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो रेन है उसने जवाब दिया, रिस्पॉन्ड दिया कि मैं धरती की कविता हूं। सेड द वॉइस ऑफ द रेन, बारिश की आवाज ने कहा। एटर्नल आई राइज इम्पैल्पेबल आउट ऑफ द लैंड, eternal, eternal here it means perpetual,
परपीचुअल मीन्स अनंत, निरंतर। Eternal, I rise impalpable out of the land. Impalpable means that can't be touched. चलिए मैं यहाँ पर वर्ड मीनिंग भी लिख देता हूं। सबसे पहले बच्चे क्या है यहाँ पर, सॉफ्ट फॉलिंग। यहाँ पर फर्स्ट मीनिंग क्या रहता है आपका, सॉफ्ट फॉलिंग मीन्स फॉलिंग स्लाइटली, फॉलिंग स्लाइटली, फॉलिंग स्लाइटली। एंड फर्स्ट वर्ड do means you, you means तुम, okay। and art, art, here it is means art, हो या है, okay। then eternal, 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 eternal means क्या होता है बच्चे, perpetual, perpetual, perpetual means निरंतर, अनंत, जो हमेशा होने वाला है, अनंत, जिसका कोई अंत नहीं है। एटर्नल, आई राइज इम्पैल्पेबल, हियर इट मीन्स इम्पैल, IMPALPABLE, इम्पैल्पेबल मीन्स बच्चे क्या होता है, दैट कांट बी टच्ड, दैट कांट बी टच्ड मीन्स जिसे छुआ न जा सके। सो इट इज द ट्रांसलेशन। आई एम द पोइम ऑफ अर्थ, मैं धरती की कविता हूं। सेड द वॉइस ऑफ द रेन, बारिश की आवाज ने कहा। एटर्नल, आई राइज इम्पैल्पेबल आउट ऑफ द लैंड, मैं धरती से जिसे छुआ नहीं जा सकता बाहर अनंत रूप से आती हूं, उठती हूं। एट द बॉटमलेस सी, बॉटमलेस सी मीन्स फैथोमलेस, गहरा, और उस गहरे समुद्र से और धरती से जिसे छुआ नहीं जा सकता एकदम बाहर आकर के अनंत रूप से उड़ जाती हूं। अपवार्ड टू हेवन, अपवार्ड मीन्स ऊपर, हेवन इट मीन्स स्टूडेंट स्काई, हेवन मीन्स स्काई, SKY, आसमान में, मीन्स अपवार्ड टू हेवन, आसमान में ऊपर जाती हूं। हैंस, हैंस मीन्स स्टूडेंट फ्रॉम वेयर, जहां से, हैंस, WHENCE, फ्रॉम वेयर, फ्रॉम वेयर, जहां से, जहां से। अपवार्ड टू हेवन, मैं आसमान में ऊपर जाती हूं। हैंस, जहां से। वेगली फॉर्म्ड, वेगली मीन्स अनक्लियर, अस्पष्ट, वेगली मीन्स अस्पष्ट रूप से बनती हूं। ऑल टुगेदर, पूर्ण रूप से, कंप्लीटली। चेंज्ड, फिर बदल जाती हूं। यर द सेम, अनचेंज्ड, फिर उसी रूप में परिवर्तित रहती हूं, मैं अनपरिवर्तित नहीं होती। आई डिसेंड टू लैव द रोड्स, लैव मीन्स टू वॉश, LAVE, यहां पे बच्चे क्या रहेगा, LAVE, लैव, लैव मीन्स टू वॉश, टू वॉश मीन्स धोना, लैव मीन्स टू वॉश, धोना। आई डिसेंड टू लैव द रोड्स, डिसेंड मीन्स कम डाउन, मैं नीचे उतरती हूं, क्या करने के लिए, धोने के लिए। किसको, सूखे को। मैं धरती के ऊपर पड़े हुए सूखे को धोने के लिए आती हूं, जो एकदम से सब सूखा पड़ता है। एटॉमीज, डस्ट लेयर्स ऑफ द ग्लोब, ग्लोब हियर इट मीन्स अर्थ, ग्लोब, ग्लोब हियर इट मीन्स अर्थ। तो क्या कहते हैं वो, पृथ्वी के जो धूल और कणों की परतें, एटॉमिक्स, एटॉमिक्स मीन्स होता है पार्टिकल्स, जो पृथ्वी के ऊपर रेतीली परतें हैं, उनके कण हैं, सूखा है, उसको धोने के लिए नीचे आती हूं। एंड ऑल दैट इन देम विदाउट मी वर सीड्स ओनली, और ऑल दैट, वो सब, इन देम, उनमें, विदाउट मी, मेरे बिना, वर सीड्स ओनली, और वो जो बीज मेरे बिना क्या होते हैं, लेटेंट, हिडन, छुपे रहते हैं। अनबोर्न, नोट बोर्न यट, जब तक मैं उस बोए गए बीज के ऊपर उस जमीन पर नहीं गिरती तब तक वो बीज छुपा रहता है, और जब मैं बारिश के रूप में ऊपर गिरती हूं तो फिर वो कोंपले जो है, बीज जो है, वो क्या होता है, मेरे पानी से इरिगेट होता है और कोंपलों के रूप में बढ़ता है। एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाइड, मैं वातावरण को शुद्ध करती हूँ, चारों तरफ सुंदरता को बढ़ाती हूँ, हरियाली करती हूँ। फार सॉन्ग इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस,
और इसके जो जन्म स्थान से क्या होता है, एंड फॉर एवर और हमेशा के लिए, बाई डे एंड नाइट, दिन और रात हमेशा के लिए, आई गिव बैक लाइफ टू माई ओन रीजन, मैं फिर अपने उसी जन्म स्थान से वापिस जीवन में चली जाती हूँ, एंड मेक प्योरी एंड ब्यूटिफाई इट, और इस वातावरण को शुद्ध करती हूँ, इसकी सुंदरता को बढ़ाती हूँ, फॉर सॉन्ग, एक वो गीत के लिए, इश्यूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस, जो इसके जन्म स्थान से इशू होता है, आफ्टर फुलफिलमेंट, एक पूरी प्रोसेस होने के बाद, वॉन्डरिंग, मूव वन प्लेस टू अनदर प्लेस, एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमती हुई मैं फिर से अपनी उसी ओरिजिन प्लेस पर जाती हूँ, फिर उसी तरह बॉटमलेस सी से, और उसी तरह से आउट ऑफ लैंड। ये जो सारी प्रोसेस है बेटा, ये इवापोरेशन और कंडेंसेशन की बात कर रहे हैं यहाँ पर, कि किस तरह से बादल जो है बूंदों का पृथ्वी से एक ह्यूमिडिटी, एक वाष्पीकरण होता है, और वो आसमान में जब हवा के माध्यम से उड़ जाती है, वहां पर वो बादलों का रूप धारण कर लेती है, बादलों का रूप धारण करने के बाद वो अपने फिर इसी ओरिजिन प्लेस पर आ गिरती है। मीन्स दिस इज अ साइंटिफिकली प्रोसेस ऑफ द रेन। ये हमारी बारिश की एक वैज्ञानिक प्रक्रिया है। रैकेंड और अरैकेंड, रैकेंड और अरैकेंड का मतलब होता है नोटिस्ड और नॉट, नोटिस्ड और अननोटिस्ड, और हीटेड और अनहीटेड, चाहे मुझे पर ध्यान दिया जाए या ना दिया जाए। ड्यूली विद लव रिटर्न्स, पूरी तरह से, ड्यूली मीन्स कंप्लीटली, पूरी तरह से प्यार के साथ, रिटर्न्स, लव मीन्स प्यार के साथ, रिटर्न्स मैंने वापिस आती हूँ, फिर मैं उसी जमीन पर वापिस आ जाती हूँ। सो बच्चे, ये आपकी जो पोएम थी, द वॉइस ऑफ द रेन, जो बारिश की आवाज है। तो बेटा पढ़िए, अपनी जो एक कॉन्फिडेंस है उसको बनाए रखिए, लूज कॉन्फिडेंस नहीं करना। घर बैठ करके जो 11 साल पढ़ा, 10 साल पढ़ा है, वो भूलना नहीं बच्चे, क्योंकि हम कई बार क्या करते हैं बेटा, इग्नोर कर जाते हैं उस बात को, कि ये चीज़ तो होने वाली नहीं है, एग्जाम होने वाले नहीं है, स्कूल जब खुलेंगे तब देखेंगे। बेटा तो वही बात बनेगी, इट इज नो यूज क्राइंग ओवर स्पिल्ट मिल्क, दिस इज अ प्रोवर्ब ऑफ इंग्लिश, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। तो बेटा आप ही में से जो आज भी कुछ बच्चे हैं लापरवाह, आज के उन सिचुएशन को झेल रहे बच्चों से पूछिए, बेटा आप 10th से +1 में हो गए, आप लापरवाही कर रहे हैं, काम नहीं कर रहे। आपके जहन में है 10वीं में बोर्ड ने पास किया, 11वीं में स्कूल पास करेगा, लेकिन बेटा ये सोच लीजिए आप, कंपटीशन का दौर है, कंपटीशन का एज है, कंपटीशन इतना बढ़ जाएगा, आपको अगर नॉलेज होगी यू विल गेट सक्सेसफुल, अगर आपको अच्छा ज्ञान होगा तो। और मैंने आपको पहले ही बताया है, सीढ़ियां उन्हें मुबारक जिन्हें छत तक जाना है, आपकी मंजिल तो बेटा आसमां है, रास्ता आपको खुद बनाना है, रास्ता आपको खुद बनाना है। टिल देन, फॉर द नेक्स्ट लेक्चर, गुड बाय, thank you very much for your kind and patient listening. Thanks a lot.